हेलो बच्चों, आज हम कंस्ट्रक्शन व्हीकल्स यानी निर्माण वाहन के बारे में पढ़ेंगे। चलिए शुरू करते हैं। ये है डंप ट्रक। डंप ट्रक को हिंदी में डंप ट्रक कहते हैं। डंप ट्रक यानी डंप ट्रक। नेक्स्ट है बुलडोज़र। बुलडोज़र को हिंदी में बुलडोज़र कहते हैं। बुलडोज़र यानी बुलडोज़र। नेक्स्ट है क्रेन। क्रेन को हिंदी में क्रेन कहते हैं। क्रेन यानी क्रेन। नेक्स्ट है रोड रोलर। रोड रोलर को हिंदी में सड़क बेलन कहते हैं। रोड रोलर यानी सड़क बेलन। नेक्स्ट है फोर्कलिफ्ट ट्रक। फोर्कलिफ्ट ट्रक को हिंदी में फोर्कलिफ्ट ट्रक कहते हैं। फोर्कलिफ्ट ट्रक यानी फोर्कलिफ्ट ट्रक। नेक्स्ट है रोड ग्रेडर। रोड ग्रेडर को हिंदी में सड़क ग्रेडर कहते हैं। रोड ग्रेडर यानी सड़क ग्रेडर। नेक्स्ट है सीजर लिफ्ट। सीजर लिफ्ट को हिंदी में सीजर लिफ्ट कहते हैं। सीजर लिफ्ट यानी सीजर लिफ्ट। नेक्स्ट है सीमेंट मिक्सर। सीमेंट मिक्सर को हिंदी में सीमेंट मिक्सर कहते हैं। सीमेंट मिक्सर यानी सीमेंट मिक्सर। नेक्स्ट है बकेट ट्रक। बकेट ट्रक को हिंदी में बकेट ट्रक कहते हैं। बकेट ट्रक यानी बकेट ट्रक। नेक्स्ट है बैकहोय। बैकहोय को हिंदी में बैकहोय कहते हैं। बैकहोय यानी बैकहोय। नेक्स्ट है ड्रिल ट्रक। ड्रिल ट्रक को हिंदी में ड्रिल ट्रक कहते हैं। ड्रिल ट्रक यानी ड्रिल ट्रक। नेक्स्ट है लोडर। लोडर को हिंदी में लोडर कहते हैं। लोडर यानी लोडर। नेक्स्ट है हार्वेस्टर। हार्वेस्टर को हिंदी में हार्वेस्टर कहते हैं। हार्वेस्टर यानी हार्वेस्टर। नेक्स्ट है कंस्ट्रक्शन क्रेन। कंस्ट्रक्शन क्रेन को हिंदी में निर्माण क्रेन कहते हैं। कंस्ट्रक्शन क्रेन यानी निर्माण क्रेन। नेक्स्ट है डिमोलिशन ट्रेन। डिमोलिशन क्रेन को हिंदी में डिमोलिशन क्रेन कहते हैं। डिमोलिशन क्रेन यानी डिमोलिशन क्रेन। नेक्स्ट है पैलेट जैक। पैलेट जैक को हिंदी में पैलेट जैक कहते हैं। पैलेट जैक यानी पैलेट जैक। नेक्स्ट है फ्लैट बेड ट्रक। फ्लैट बेड ट्रक को हिंदी में फ्लैट बेड ट्रक कहते हैं। फ्लैट बेड ट्रक यानी फ्लैट बेड ट्रक। नेक्स्ट है फ्यूल ट्रक। फ्यूल ट्रक को हिंदी में ईंधन ट्रक कहते हैं। फ्यूल ट्रक यानी ईंधन ट्रक। नेक्स्ट है ट्रैक्टर। ट्रैक्टर को हिंदी में ट्रैक्टर कहते हैं। ट्रैक्टर यानी ट्रैक्टर। नेक्स्ट है एक्सकेवेटर।
एक्सकेवेटर को हिंदी में एक्सकेवेटर कहते हैं। एक्सकेवेटर यानी एक्सकेवेटर। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।